तो अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग। मॉर्निंग भी आपका उठा है और कहने देगा यार कुछ बढ़िया अच्छा गिरा रहा हूँ। पापा ने यहाँ पे रख भी दिया, देख सकते हो यार। आप वाला तो मर गया था, डर लग रहा है क्योंकि काट बहुत जोर से रहे थे। काटने के लिए मुंह खोल तो रहा है ये, तो अटैक कर सकता है। ये बच्चा तो है लेकिन ये अटैक बहुत जल्दी करता है भाई। ये बच्चा है, बच्चे छोटे होते हैं ना इतने होशियार होते हैं। अच्छा, जो दो चिड़िया ये बच्चे मर गए थे। अब पाप में अभी अभी गिरा होगा ये, देखो फिर वहाँ पे चढ़ गया चुन्नू। अबे भाई इसके लिए थोड़ी बड़ी टोकरी में रखना पड़ेगा इसको, क्योंकि यार ये बड़ा है ना, थोड़ा वो हो रहा है, भाग नहीं कर रहा थोड़ा। देख ये कोई नहीं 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 चुन्नू नहीं खा सकते, खा जाए वो तुझे। चलो मैं इसके लिए कोई इंतज़ाम करता हूँ, इसमें रखते हैं इसको। यार ये छोटा सा भूत है, एक ही निकालेगा मेरे बिल्ले का तो ये। चलो यार इस सबको बाहर निकालता हूँ, इसमें ही रखता है टोकरी के अंदर। ये थोड़ी बड़ी है, छलांग वलांग नहीं मारेगा, तो इसके अंदर ये कपड़ा भी बिछा देते हैं कुछ इस तरीके से सेफ्टी के लिए इसमें। तो वो बैठे तो चूहे वूहे नहीं, आराम से अपना खेल लें इसके अंदर। इसके अंदर डालता हूँ भी तो। हाँ अरे आ रहा हूँ नीचे। ये जो घोंसला है मैं थोड़ा सा यहाँ पे भी रख देता हूँ, वो यार इसकी सेफ्टी के लिए सही है। इसको यहाँ जहाँ पे बैठना भाई बैठ सकता है, ये छलांग ना मारे दूंगा। पिद्दा सा तो है ये भाई। यहाँ पे चिड़िया तो आ रही है, इसको यहाँ पे रख देते हैं। यहाँ से पिलावा थोड़ा साफ हो चुका है, तो इसको भी मैं भी आके सही करूँगा थोड़ी देर बाद में कभी करूँगा इसको भी, मेरे पास टाइम नहीं है। वही वही बचिया और अभी आपका ये है ना ब्लॉगिंग के लिए, ये टोकरी ना गिर जाए। तो ये अब इसको यहाँ पे आप यहाँ पे रख दिया आप कहीं नहीं। चलो यार चलते हैं लोग घर की साइड पे। चलो यार अपन लोग चलते हैं, वहीं आके नहीं पाया। तो यार फाइनली यार आपका इस साइड पे तो पहुँच हुआ है, तो ये चल यार आइए सीन दिखते हैं। अभी इस्माइल हो इस्माइल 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 हाँ वहाँ पे आइए, हमारी की साइड पर आइए वहाँ पे। देखो यहाँ पे चोरी हो रही है ना अब्दुल अलियान। ये जेब में हाथ डाल ली है अलियान भाई। ये व्लॉग में रिकॉर्ड, ये देखो व्लॉग में हम ये करते हैं, ये देखो व्लॉग में हम ये करते हैं दोस्तों। ये अलियान भाई ये भी ठुकेंगे, ये गया खत्म। अभी जाएंगे ये, अभी देखना अभी ठुकेंगे, देखो अभी ठुकते हैं। ये भगाई पूरा इन्होंने। अपना राशिद भाई बैठे हैं ना। अस्सलाम वालेकुम। और भाई क्या है? क्या हुआ यार थोड़ा दुआ करवा दो यार ग्रुप वालों के हमारे। अरे करवाई तो थी जिस दिन तुम्हारे भाई और भी टीम तो पीछे से पीछे हटो। किधर एक सही हो गया, किधर घुस रहा है? नहीं पैर नहीं दिख रहा तेरे को? हैं? इसका पैर नहीं दिख रहा तुझे? हमारा दोस्त अजान भाई है। ये देखो ये टक टक लड्डू भाई के। जाओ चड्डी पहन। ये तो लग रहा क्या है? अबे क्या कर रहा है? पे ले हर चीज जल्दी जल्दी वो क्या कर रहा है? फिर बीमार हो जाती है तू। पता नहीं क्या कर रहा है, लगा कोई बाल लगा है इसका। अलियान भाई चला के कोई खाओ यार। क्या जवाब बनता है बताओ ना। बेइज्जती हो गई यूट्यूब पे। उमर भाई को देखो, ये
ये कोल्ड ड्रिंक के चलते ये यही बात अबे यार तजर्बा है जो ये कोल्ड ड्रिंक पीते रहा रही है चलाने दो दे, हमें कैसे कहता है ये हमें तो चलाने दो मन नहीं चलाता रमजान में पी रहा है, रमजान में आप देख सकते हैं इन्होंने ना पहली बार इनको 100 रुपए नीचे तो मिले, इन्होंने उठाए और बोतल ले ली और दूसरों को कह रहा है मेरी अम्मी ने चोरी, मैंने अपनी अम्मी ने चोरी की। हाँ बेटा जा बेटा मैं भी आ रहा हूँ जाना। चलो यार गिरी साइड पे चलता हम लोग। यार मैं अपना चेहरा नहीं दिखा रहा यार, अभी अभी सोलो हो जाए आप भाई कुत्ता यार यहाँ पे क्या कर रहा मैं इसकी टांग बोला भाई कुछ और नहीं बोला, इसको कट कर देना प्लीज, कट कर देना। अभी चलता है यार घर की साइड पर। आपका आईफोन 14 प्रो मैक्स से बनाता है इसलिए सबकी पड़ जाती है। ये लड्डू भाई की आईडी, ये हमारे ये आ गया हमारे। अब इसके बैठाऊँगा देखो ये आ गया, ये आ गया फेमस टिकटॉकर है ना, ये तुम फेमस टिकटॉकर हो ना क्या चल बच्ची टिकटॉकर बस और ओए क्या बोले हो? अबे रोजे में दांत मार सकते हैं ना बाजी यार, दांत भी मार सकते हैं, ब्रश कर सकते हैं मैंने हाथ से। भाई कमेंट में इसको बता देना, फिर मैं इसको बता दूँ इसका बाईस मिनट तैयारी। बेचारा वैसे रोज मांगता है रात में सोते वक्त, फिर सुबह उठ के कुल्ली कर लेता है, मांग के सोता है फिर सुबह में उल्टी कुल्ली कर लेता है। अबे सॉरी तुम क्या हुआ? नहीं दिखाते नहीं रहा, कोई वजह इसलिए नहीं खाता ना। नहीं मतलब यूट्यूब पे नहीं दिखा सकते। इसकी हालत देख सकते हो यार भैंस की टांग देख लो, मेरी हालत बहुत बुरी हुई है ना। है ना। आज तो भाई की भी हालत बुरी है, वैसे आपका ये हालत बुरी रहती है ना भाई, साफ सीधी बात है। यार तुझे मोबाइल देने वाले का नाम बता। अभी ये आ रहा कंगा करने, ये देख लो लड़कियों से लगा देता है। टाइम बची मैं हाँ तो हुआ चलो मैं आपको घर पे जा रहा हूँ, अब मैं आपको मिलूँगा आज शाम के टाइम, और नकल मजाक करूँगा शाम में थोड़ी ना मिलूँगा, अभी मिलूँगा। तो बस ये थी हमारी आज की वीडियो यार, उम्मीद करूँगा यार अच्छी लगी हो तो लाइक सब्सक्राइब जरूर करना, ऐसे मत भागना। बाय बाय, ठीक है चलो शायद।